वेलकम बैक फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आई होप यू ऑल आर वेल एंड डूइंग ग्रेट। दोस्तों आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का 9th डे है, 9वां दिन है। दोस्तों आज हम ई फैमिली के लेटर्स के साउंड्स को कंप्लीट कर लेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। दोस्तों आज जिन साउंड को हम सीखने वाले हैं वो है ई और ई डबल एल, ई जी एंड ई एल एल। हमारा पहला साउंड जो है ई जी। ई का साउंड होगा ए और जी का साउंड होगा क, तो इसका साउंड होगा एग। क्या होगा? एग। एग। ई का साउंड ए, जी का साउंड ब, एग। तो ब एग बैग, प एग पैग, ल एग लेग, क एग कैग। बी का साउंड होता है हमारा हिंदी में ब, ब एग बैग। पी का साउंड होता है प, प एग पैग। एल का साउंड होता है ल, ल एग लेग। के का साउंड होता है क एग कैग। तो फर्स्ट साउंड हमारा है बैग, सेकंड है पैग, थर्ड है लेग एंड फोर्थ लास्ट है कैग। तो आई होप आपको समझ में आ गया है हमारा फर्स्ट साउंड ई जी। अब हम देख लेते हैं हमारा सेकंड साउंड जो है ई डबल एल। इसे हम प्रोनाउंस किस तरह से करेंगे? ई डबल एल को, हमारा जो साउंड है एल का, एल का साउंड हमारा जो है वो है एल। तो सेम यही साउंड हमें इसको भी देना है। एल इस तरह से नहीं प्रोनाउंस करना है हमें, इसे एल ये साउंड देना है, ई डबल एल एल। तो चलिए देख लेते हैं हम अपना अगला साउंड ई डबल। तो देख लेते हैं फ्रेंड्स इसे हमें कैसे प्रोनाउंस करना है। कुछ एग्जांपल यहाँ पर है। फर्स्ट यहाँ पर बेल, बी का साउंड होगा ब, ई डबल एल एल, ब एल बेल। हिंदी में कुछ इस तरह से हम लिखेंगे बेल। बेल साउंड आपको लॉन्ग नहीं करना है, आपको कॉन्सेंट्रेट डबल एल पे करना नहीं है। जैसे आप बोलोगे बेल, बेल नहीं बेल। सेल, सी का साउंड हो यहाँ पर स एल सेल। एफ का साउंड फ एल फेल। और टी का साउंड होगा आपका ट एल टेल। एस का साउंड स एल सेल। डब्ल्यू का साउंड होगा व एल वेल। तो बेल, सेल, फेल, टेल, सेल एंड वेल। ये हमारे साउंड्स थे। कुछ इस तरह से आपको इसे प्रोनाउंस करना है। एक बार फिर देख लेते हैं। बी का साउंड होगा ब एल बेल, स एल सेल, फ एल फेल, ट एल टेल, स एल सेल, व एल वेल। तो इस तरह से हमने कंप्लीट कर लिया है। चलिए देख लेते हैं एग्जाम्पल। फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारा अ मैन बेग। मैन बेग, दोनों में फ़र्क आपको दिख रहा होगा। हमने ये ए फैमिली में रीड किया था, सीखा था म एन मैन, मैन बेग। बैग नहीं कहना है बैग, फ़र्क समझिए थोड़ा। ये हमने ए फैमिली का साउंड है ये, और ये हमारा ई फैमिली का साउंड है। तो ये मैन है और ये मैन। मैन बेग, अ मैन बेग। सेकंड हमारा है 10 केग बेड। 10 केग बेड, 10 keg on the bed, 10 keg on the bed। थर्ड हमारा है hen leg, hen leg, a hen leg, a hen leg। फोर्थ है बेल, हमारा ये एल का साउंड है बेल, ब एल बेल। ये होगा डिंग
डोंग, डिंग डोंग बेल। फिफ्थ हमारा है कैट वेल। कैट देखिए दोस्तों, ये हमारा एड साउंड, ए फैमिली का साउंड है, को एड कैट, कैट, और ये व एल वेल, और कैट इज इन द वेल, अ कैट इज इन द वेल। सिक्स्थ हमारा है फेल वेल, फेल वेल। जब आप बोलोगे इसे तो एल साउंड आपका किस तरह से निकलना चाहिए, मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। ल जब बोलोगे एल, तब आपको टंग को ऊपर टच रखना है। फेल इन वेल, फेल इन वेल। लास्ट हमारा है सेल बेल, सेल द बेल, सेल द बेल। तो दोस्तों हमने कंप्लीट कर लिया हमारा ई फैमिली का साउंड। आज हमने ई फैमिली कंप्लीट कर ली है और कल से हम एक नई फैमिली में एंटर करेंगे। थैंक यू वेरी मच दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए। तब तक के थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं अगले वीडियो में। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू वेरी मच।